आज हम करेंगे एओ स्मिथ गीजर का सर्विस दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो को लाइक करो और पेज को फॉलो कर लो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आप लोग भाई को सपोर्ट करो। यहाँ पे देखिए गीजर को नीचे उतार लिया हमने। सबसे पहले दोस्तों इसका वायरिंग पूरा खोल लिया हमने। फिर ये एलिमेंट हम बाहर निकालेंगे दोस्तों। जैसे देखिए आप लोग 4 नट होता है उसको खोलिएगा, बाहर आ जाएगा। पूरा वायरिंग अच्छे से हटा के रख दीजिएगा साइड में। अब साथियों देखिए इसका कचरा दिखाता हूँ आप लोगों को, कितना ज़्यादा कचरा निकला है यहाँ पे, नाले जैसे कचरा निकला है यहाँ पे। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, गीजर को अच्छे से खंगाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे पानी मैं खंगाल लिया, अच्छे से क्लीन कर लिया। दोस्तों देखिए कितना बेकार पानी, तो गीजर का सर्विस जरूर कराए। और दोस्तों यहाँ पे देखिए एलिमेंट को भी क्लीन कर लेंगे हम लोग। दोस्तों देखिए हमने एलिमेंट को क्लीन कर लिया और अच्छे से सफाई भी कर लिया हमने। यहाँ पे अंदर भी अच्छे से साफ कर लेंगे, जो भी बचा हुआ कचरा को निकाल देंगे। साथियों यहाँ पे देखिए हमने कंप्लीट एलिमेंट लगा दिया। यहाँ पे सफाई करने के बाद वायरिंग भी कंप्लीट हो गया। गीजर को हमने वापस से टांग दिया दोस्तों। यहाँ पे देखिए टेफनॉल टेप लगा दिया हमने। आउटलेट से पानी आ गया दोस्तों। अब गीजर को हम ऑन कर लेंगे। यहाँ पे गीजर ऑन कर दिया दोस्तों। अब इसका चलिए इसका टेम्परेचर दिखा देते हैं दोस्तों एक बारी। ये कटअप भी किया था दोस्तों, ठीक है। तो हमने वापस से इसको ऑन कर दिया है दोस्तों। आज टेम्परेचर देखिए यहाँ पे 50 है। थैंक यू सो मच।